ऑडियंस को बताएं, क्योंकि बहुत लोगों ने बहुत सारी फिल्मों के साथ कनेक्ट कर लिया है, तो अगर आपकी जुबानी अगर फिल्म के बारे में आप कुछ कहना चाहें। ये फिल्म एक सत्य घटना पे आधारित है। इट्स ओके ना इफ आई राइट। सो असम की एक घटना है जो असम को छोड़ के शायद बाहर के लोगों को बहुत ज्यादा जानकारी नहीं है इसके बारे में, जिसे मीडिया सीक्रेट किलिंग नाम से जानते हैं, सीक्रेट किलिंग कहते हैं उसको। जब कुछ अननोन असाइलेंस रात में घरों में घुस के निरपते लोगों को मार देते थे, उसके बाद में बहुत सारा इंक्वायरी हुआ, बहुत कुछ हुआ, पर आज तक ये नहीं पता चला कि वो कौन थे, क्यों मारते थे। और जिनको भी मारा जाता था उनका एक कनेक्शन होता था एक उग्रवादी ऑर्गेनाइजेशन के साथ, और क्योंकि उनका एक कनेक्शन है तो फैमिली को ही वाइपआउट कर दिया जाता है। ये फिल्म उसी डार्क चैप्टर को दर्शाता है, जहाँ पे मेरा जो मेन किरदार है एक यंग बॉय विद लॉट ऑफ होप्स एंड ड्रीम, जो बाहर पढ़ाई करता है, एक अच्छा जिंदगी जीना चाहता है, एज अ ड्रीम, जिसका नाम निर्भय है, जो अनुराग सिन्हा प्ले कर रहे हैं। ऐसी ही एक घटना के दौरान उसका पूरा जीवन, पूरा ड्रीम, एवरीथिंग चेंजेस। एंड मैं बेसिकली दिखाना चाहता था कि भी किसी भी तरीके का वायलेंस अंत में खराबी होता है। सो द फिल्म इज बेसिकली गिविंग अ मैसेज दैट एनी काइंड ऑफ वायलेंस फॉर एनी रीजन फाइनली इज फ्यूटाइल। एंड वी होप दैट ये फिल्म देख के सिर्फ मैं सिर्फ ये नहीं बोलूंगा कि इंडिया के लिए, ये फिल्म एक्चुअली पूरे ग्लोबल वर्ल्ड के लिए ही है। बिकॉज ऐसी कोई भी वायलेंस चीजें जब होती है, वी शुड नो, वी शुड टेल दो स्टोरीज, वी शुड रिमेम्बर दो बैड टाइम्स, सो दैट वी नेवर रिपीट दैट अगेन। जहां तक हम लोग ने ट्रेलर देखा है, सारे किरदार बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है, अगर एक एक करके किरदार के बारे में अगर एक्टर्स बता पाए। तो मेरे सबसे मेन किरदार अनुराग जी है, अनुराग सिन्हा। तो अनुराग आप बता सकते हैं आप। Yes, I would also like to talk about the film like briefly and then about my role. So for me it is a true and unheard story of pain and suffering which happened in Assam to the people at the behest of impolitic motives of some people, right? Shadow Assassins is a story which is of pain, which is still embedded in the hearts of the people, and the very fact that it's seeing light and coming out, it is only going to bring a lot of peace in their hearts. So for me, it would be like a last, one last appeal on behalf of those families and those who have lost their lives. I think it's a very meaningful film of our times. It's going to appeal to your heart and only engender hope and aspirations in your life. So when I started the film, it was a very, very honest start. Right from the start, we have, because the story is a true story, so we have made sure that, you know, our commitment towards it, the entire team has been very, very honest about it. And I have really enjoyed going through this entire journey, expanding my possibilities as an actor and understanding the social environment of Assam, the people, trying to mold myself, and I'm sure all of us, all the actors have molded ourselves into the kind of tribulations that those people must have faced at that time. And I hope that, you know, you all are able to relate to it and connect to it. I just want to thank Nilaanjan Datta, who has given all of us that space and freedom to, you know, express ourselves the way we want. Of course, being in the script and the according to the script and the storyline. And that shows that, you know, he's a very seasoned, a very sensitive filmmaker who has got complete command over what he does, and that is why he allows his actors and the entire technical team to express their, you know, creative capacity at ease, and that will be seen in the film when you see the film. And I have really enjoyed being in this, and it's my honest attempt and hope, and I wish, pray that you will like it. Sir, मेरे लिए इस फिल्म से जुड़ने का सबसे बड़ा जो मोटिव था या सबसे बड़ा जो एक्साइटिंग फैक्टर था वो ये था कि वायलेंस के बारे में, जैसे इन्होंने बताया सर ने, कि वायलेंस से सबसे ज़्यादा अफेक्टेड वो लोग होते हैं जो एक्टिवली उसका पार्ट नहीं। तो शैडो असेसेंस की जो कहानी है उसमें जो दिल को छू
families affected ho gayi jo directly isse koi lena dena hai nahi, and that is the mystery of the system also. Matlab hum apne desh ki ya duniya ki system dekhe to jo decisions maker hain unse zyada affected jo common log hain wo hote hain. To wo baat mere dil mein baithi. Dusri baat ki is ye film Assam ke bare mein hai lekin Assamese mein nahi, it's in Hindi. So it's a local film telling a global story, which makes it very exciting. Thirdly, I'm playing Anurag's elder brother. So ek aisa character tha jo ki jisko sab malum hai ki kya chal raha hai parivar mein, lekin wo apne dar ko family tak translate nahi hone deta hai, wo apne tak rakhta hai. Wo character ka jo uniqueness tha ya USP tha, usne mujhe bahut excite kiya. And the most beautiful part about being part of this film is shooting in Assam. Assam मुझे वैसे college के time से बहुत मेरे दिल के करीब है, मुझे वहाँ का weather, वहाँ के लोग, वहाँ का खाना. Thank you so much हमारे director साहब नीलांजन sir, अनुराग sir. मैं इतना happy, इतना खुश, मैं जितना भी अब तक ये काम किया हूँ, हालांकि मेरा अनुभव भी बहुत कम है, इतना काम नहीं किया हूँ मैं. But पहली बार ऐसा मुझे लगा कि मैं cool, इतना शांत और इतना अच्छे तरह से काम कर पाया आसाम में जाकर. और मैं इसमें कैरेक्टर प्ले कर रहा हूँ चिन्मय का. चिन्मय करने से पहले एक बड़े महान कलाकार थे हमारे बीच ब्रह्म मिश्रा साहब, जो कि इस कैरेक्टर प्ले कर रहे थे वो. और बैलेंस होनी चाहिए कि बॉम्बे के एक्टर्स भी आएंगे और आसाम के एक्टर्स भी रहेंगे. तो मेरे लिए सबसे इम्पोर्टेंट था कि वो जो बैलेंस है उसको मेंटेन करना, कि ऐसा ना लगे कि ये लोग बाहर से हों, लोग आसाम के एक्टर्स हैं. और ये सारे बहुत मंझे हुए एक्टर्स हैं इनके साथ, क्योंकि मैं खुद एक्टर हूँ और थिएटर से जुड़ा हुआ हूँ. तो सबको मैंने परफॉर्म करते हुए फिल्म्स में, थिएटर्स में देखे हैं. तो जब मैंने स्क्रिप्ट पढ़ा, मुझे कैरेक्टर्स दिखाई दिए, उस सब ने मैंने बहुत कम एक्टर्स को अप्रोच किया था. सारे तो सबका मैं सबका शुक्रगुजार हूँ कि सबने एक्सेप्ट किया जो भी रोल्स, एंड बहुत अच्छी तरीके से सबने निभाया है. तो थैंक यू ऑल.